दुनिया की 3 सबसे फास्टेस्ट बाइक जिनकी रफ्तार इतनी तेज है कि आप सोच भी नहीं सकते हो। और लास्ट वाली बाइक तो इतनी तेज है कि अगर ये किसी रोड पे अपनी टॉप स्पीड पे चले ना तो इसे आप अच्छे से देख भी नहीं पाओगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप भी एक बाइक लवर हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सो नंबर 3 पर आती है दुकाटी पैनिगाली V4R, जिसकी टॉप स्पीड है 335 किलोमीटर पर आवर, जो कि 0 से 100 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड मात्र 3.3 सेकंड में ही अचीव कर सकती है। नंबर 2 पर आती है कावासाकी निंजा H2R, जिसकी टॉप स्पीड है 400 किलोमीटर पर आवर, जो कि 0 से 100 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार मात्र 2.8 सेकंड में ही अचीव कर सकती है। अब लास्ट नंबर 1 पर आती है दुनिया की फास्टेस्ट बाइक डॉज टॉमाहाक, जिसकी टॉप स्पीड है 680 किलोमीटर पर आवर।